दोस्तों ये लड़का घर से बाहर जाने वाला ही होता है, तभी इसकी नजर टेबल पर रखे पॉपकॉर्न के पैकेट पर पड़ती है तो उसको फाड़ कर देखता है, तो उसमें कुछ खतरनाक चीज होती है, तो वो देखकर लड़का डर जाता है और वहां से भाग जाता है। तभी ये देखकर लड़की पॉपकॉर्न के पैकेट में देखने जाती है तो उसके अंदर भूत लेटकर पॉपकॉर्न खा रहा होता है और भूत लड़की से कहता है चले जाओ यहाँ से। तभी ये लड़की पॉपकॉर्न के पैकेट का मुंह बंद करके टेबल पे बहुत बार मारती है। उसके बाद ये लड़की आगे जो करती है ना, वो देखकर तो आप भी चौंक जाएंगे, लेकिन वो देखने से पहले आप दूध और शराब में से क्या पीना पसंद करेंगे? दूध को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। याद रहे ये काम सिर्फ वही करेगा जो दूध को पसंद करता है, कोई शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं। कृपया बेवड़े इस वीडियो से दूर रहें। तभी ये लड़की पॉपकॉर्न के पैकेट को खोलकर उसमें से भूत को निकालकर फेंक देती है और लड़के को बुलाकर उसको पॉपकॉर्न का पैकेट दे देती है और